हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप यू ऑल आर डूइंग गुड। तो आज है मंडे एंड सुबह सुबह जैसे कल रात को दियांश को बहुत ही कफिंग हो रहा था, तो आज उसको स्कूल भी नहीं भेजा है सुबह क्योंकि काफ़ी सारा रात को उसको कफिंग हो रहा था। तो बेटर है आज थोड़ा बहुत रेस्ट कर ले। तो उसके लिए आज मैं सुबह ऐसे ही वो उठा है तो ब्रश करवा के ऐसे मैं काढ़ा बना रही हूँ। तो इधर मैंने पानी ले लिया है, उसमें हम लोग डाल देंगे तुलसी के पत्ते, 7-8 जितने तुलसी के पत्ते डाल देना है। उसमें डालना है अजवाइन, आप चाहो तो अजवाइन पाउडर भी ऐड कर सकते हो। फिर बाद में डाल देंगे ब्लैक सॉल्ट, इतना थोड़ा बहुत ब्लैक सॉल्ट डाल देना है। उसमें हम लोग उसमें थोड़ा डाल देंगे टर्मरिक पाउडर। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको गर्म करने के लिए रख देंगे। अभी तो ये काढ़ा जो है वो अच्छे से उबल रहा है इधर, तो उसमें हम लोग इतना जवखार डाल देंगे, पिंक जितना ही जवखार डालना है। ये जवखार जो है वो वन टाइप का एक नमक ही होता है, तो इसको इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर के लिए उसको उबलने देंगे, फिर छन्नी की मदद से इसको ये जो काढ़ा है उसको छान के ऐसे उसको ये जो पानी होता है वो पिला देंगे। तो काफ़ी इसमें सर्दी और जो भी कफिंग रहता है उसमें काफ़ी फ़र्क दिखता है। 1 या 2 बार सुबह या शाम पिए तो ये काफ़ी इफ़ेक्टिव, बच्चों के लिए बड़ों के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव ये काढ़ा है। तो अगर कुछ भी मीन्स ऐसा लग रहा है सर्दी या कफिंग है तो ये ज़रूर ट्राई करना है, ये वाला काढ़ा बना के। How is it? ગુડ Good છે? ભાવે છે દીવ? અને ઇન્ડિયાનો તો બહુ ભાવે. ઇન્ડિયાનું યસ, નાની બનાવી આપતો હતો ને તને? યસ. And cough and cold will કોણ gone. Yes, here it's 18. After that, which number will come? 19. Very good. Very nice, Diyansh. Teacher will be so happy. Yeah, teacher will be so She will happy. give me star of the week. Yeah, if you will do nicely, na, then she will give you. Chalo, what is the next? 11. 11. Then after that, which number will come? 12. 12. Very good. Nicely, do bowling. वाह, दियांश को अभी थोड़ा बहुत ठीक है दोपहर के बाद, तो उसको मैं नीचे ऐसे लेके आई हूँ। थोड़ा बहुत बच्चों के साथ खेलेगा तो उसको भी अच्छा लगेगा। वाह, हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप यू ऑल आर डूइंग गुड। तो आज है नेक्स्ट डे। एक्चुअली कल थोड़ा दियांश को कफिंग और कोल्ड था तो मैंने ज़्यादा कुछ ब्लॉग बनाया नहीं था। उसके साथ ही मैं मिस रहती थी और रात को पता नहीं थोड़ा बहुत फीवर भी हो जाता है। रात को 3 साढ़े 3 बजे
परसों नहीं हुआ था, कल रात को ऐसा हुआ था, तो फिर आज भी उसको स्कूल नहीं भेजा है। तो 2 दिन से वो घर पे ही है, तो थोड़ा बहुत काम भी उसका रहता है। और अभी दिवाली भी ख़त्म हुई है, दिवाली, तो बस उसका थोड़ा बहुत जो मैंने डेकोरेशन किया था वो सारी चीज़ें मुझे अभी अंदर रखनी है। तो मैं पूरा जो ये पैकिंग होता है वो निकाल के अभी बस तोरण और वो सब जो साइड हैंगिंग्स होते हैं वो सब कुछ निकाल के जो नया वाला है वो अंदर रख दूँगी, और जो पहले मैं लगाती थी वो फिर से मैं लगा दूँगी। तो बस सुबह का काम हो गया है, अभी 11:30 बजे है, तो अभी थोड़ा टाइम है। और दियांश भी वैसे ही खेल रहा है। Where is दियांश? Here. Stand here. तो अभी वो बस खेल रहा है, और उसका ब्रेकफास्ट और दवाई जो देना था वो सब कुछ दे दिया है। तो अभी थोड़ा हाफ एन आवर में मैं उसको नहला दूँगी, फिर हम लोग खाना खाने बैठ जाएंगे। तो चलिए मैं सब कुछ ये ख़त्म करती हूँ, फिर उसका जो काम थोड़ा बहुत बाकी है दियांश का नहलाना वो सब कुछ वो मैं ख़त्म करती हूँ, और मिलती हूँ मैं आपको थोड़ी देर के बाद। तो बस दिवाली की जो भी सारी चीज़ें रखनी थी एंड डेकोरेशन भी जो भी किया था वो अच्छे से उसको अंदर रख दिया था, क्योंकि दिवाली की जो भी सारी चीज़ें होती है वो साल में एक बार ही निकलती है। एंड उसमें भी जो डोर पे मैंने लाइट्स लगाया था उसको भी अच्छे से पैक करके रखना था। तो उसमें काफ़ी मेरा टाइम चला गया था, अराउंड 12:30 जितना बज चुके थे। और दियांश को भी फिर बाद में भूख लग गई थी, तो मैंने उसको जल्दी से उसको शावर दे दिया एंड फिर हम लोग खाना खाने बैठ गए थे। गाइस अभी दोपहर का टाइम है एंड दियांश अपनी आफ्टरनून नैप ले रहा है, तब तक मैं इधर बालों के लिए प्रोटीन पैक बना रही हूँ। तो आप सब लोग जानते हैं कि जो मेथी दाने होते हैं वो बॉडी के लिए तो काफ़ी अच्छे ही होते हैं, पर वो बालों के लिए भी काफ़ी मीन्स बेनिफिट्स है उसके। तो वो रिच जो मेथी दाने होते हैं वो रिच इन आयरन एंड प्रोटीन होते हैं, तो बालों को काफ़ी मीन्स ग्रो करने में काफ़ी हेल्पफुल रहता है। तो मैं इधर आज प्रोटीन जो मास्क होता है वो बना रही हूँ। तो उसमें मैंने रात को ये मेथी जो दाने होते हैं वो ओवरनाइट सोक कर दिया था। इधर मैंने 2 टेबलस्पून ही लिया था, पर फुल के काफ़ी मीन्स हो गए हैं मेथी दाने भी। तो इधर मैंने मिक्सी जार में ये वाले मेथी दाने ले लिए हैं। इसको हम लोग अच्छे से मिक्स करके ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेंगे, और उसमें हम लोग डाल देंगे कर्ड। तो इधर मैं अभी ग्राइंड कर दूंगी ये वाला जो मेथी दाने हैं और पेस्ट बना लेती हूँ। ग्राइंड करने के बाद थोड़ा बहुत ऐसा हो जाता है, तो इसमें पानी तो डाल नहीं सकते, तो उसकी जगह पे आप ये जो कर्ड होता है 1 टेबलस्पून ये कर्ड डाल सकते हो। एंड कर्ड डालने के बाद फिर अगेन हम लोग इसको ग्राइंड कर देंगे। तो इधर 1.5 स्पून डालने के बाद इधर मेरा पेस्ट बन के रेडी है। इसमें आप कर्ड ऐड कर सकते हो आपके बालों की क्वांटिटी के हिसाब से इसमें कर्ड ऐड करना है। मैं 2 टेबलस्पून जितना कर्ड ले रही हूँ, और इसमें ये जो पेस्ट बना है वो ऐड कर देंगे। इधर मैंने पेस्ट ये बाउल में ले लिया है एंड इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। एंड मिक्स करने के बाद उसको अच्छे से पार्टीशन करके बालों में बस अप्लाई कर देना है। तो चलिए अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बालों में पार्टीशन कर देंगे, ताकि जो भी हमने पेस्ट बनाया है वो अच्छे से स्काल्प एंड बालों में अच्छे से लग जाए। तो इसमें है फेनुग्रीक सीड्स जो हेयर लॉस को प्रिवेंट करता है,
डैंड्रफ से फाइट करता है एंड बालों में सॉफ्टनेस एंड शाइन बढ़ाता है एंड जो प्री मैच्योर ग्रे हेयर है उसको भी प्रिवेंट करता है। तो इसके काफ़ी सारे अच्छे बेनिफिट्स हैं। तो बालों के लिए काफ़ी ये अच्छा फेनुग्रीक सीड्स है, हेयर ग्रोथ भी बढ़ाता है ये। इसमें है कर्ड जो बालों में स्मूथनेस बढ़ाता है एंड कर्ड में जो लैक्टिक एसिड होता है वो स्काल्प को भी क्लीन करता है एंड जो फॉलिक्स होते हैं उसको भी क्लीन करता है एंड जो हेयर फॉलिक्स होते हैं उसको ग्रोथ करने में भी हेल्प करता है। तो कर्ड भी काफ़ी अच्छा है बालों के लिए और काफ़ी मीन्स उसके बाद बाल काफ़ी सॉफ्ट एंड शाइन हो जाते हैं। ये मास्क 15 दिन में एक बार यूज़ करने से आपको काफ़ी इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट भी मिलता है एंड बालों में ग्रोथ भी बढ़ता है एंड डैंड्रफ जो होता है वो भी काफ़ी हद तक रिमूव भी हो जाता है। तो ये लगाने के बाद जो भी पेस्ट बच जाए उसको आप ऐसे बालों में भी लगा सकते हो ताकि बालों में काफ़ी शाइनेस एंड स्मूथनेस भी आ जाती है। तो अच्छे से अप्लाई करने के बाद हम लोग ऐसे बालों में जुड़ा बना लेंगे और 2 घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। तो 2 घंटे के बाद बालों को हम लोग ऐसे ही नॉर्मल पानी से वॉश कर देंगे ताकि ये जो हमने मास्क लगाया है उसकी इफ़ेक्ट जो है वो स्काल्प में अच्छे से रहे। एंड आप चाहो तो नेक्स्ट डे थोड़ा बहुत बालों में ऑयलिंग करके नॉर्मल शैम्पू से वॉश कर सकते हो, पर अच्छे से ये पानी से वॉश हो जाएगा तो थोड़ा भी मीन्स जो ये मास्क लगाया है वो बालों में नहीं रहेगा, अच्छे से निकल भी जाएगा एंड बाल काफ़ी स्मूथ एंड मुलायम भी हो जाता है इसके बाद। Wow, very nice, huh? Go, go, go. Very good. Take it on. Good job. Good job. Without side support, you are riding your cycle. Very nice, Ziyach. Where is the golden lights? Yes. So many golden lights. एंड अभी 5:45 जितना ही हुआ है शाम के, पर इतना अभी से थोड़ा बहुत अंधेरा होना स्टार्ट हो जाता है। एंड लुक, यस, योर फ्रेंड ऑल्सो केम, शाजिल। और यस, ही विल कम। या वी हैव बॉल, प्ले विथ इट, ओके। तो दियांश को भी 5:30 बजे मैं शाम को लेके नीचे आ जाती हूँ क्योंकि 5:45 तक अंधेरा भी हो जाता है, तो थोड़ा बहुत आधे पौने घंटे खेल लें। यस, एंड यू विल टेक फ्रेश एयर। स्टैंड कर दो, स्टैंड। यस, कम ऑन शाजिल। वाओ, वाओ, कम ऑन। Uh-oh. Very good. Very nice. It's gone that side. Uh-oh. Wow. Suryavanshi, you played so nicely. Good job. It's just gooseberries. Gooseberry. Yes, eat, have it. Faster. सो गाइस, अभी रात के बजे 7:45 के बीच में हुआ है एंड हमारा डिनर बन के रेडी हो चुका है। पर दियांश को आज भूख नहीं है, पता नहीं, शाम को उसने थोड़ा बहुत नाश्ता किया था तो। और रुशिन भी अभी तक आए नहीं हैं। कब का मीन 6:20 अराउंड निकल चुके हैं, पर फिर भी आए नहीं हैं क्योंकि अभी बहुत ही पता नहीं ट्रैफिक रहता है। तो 1 घंटे से ऊपर तो हो ही गया है, अभी शायद 10-15 मिनट में आ जाए तो अच्छा है। फिर बस हम लोग साथ में डिनर कर लेंगे। तो बस आज का दिन यही रहा एंड होप आप लोगों को ये वाला ब्लॉग पसंद आया होगा। एंड अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब to my channel. See my
next vlog. Till then, bye bye. Take care. Lots of love. Yes. Say bye. Bye. Say bye, guys. Bye, guys. Bye bye. Bye, guys.